बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व मान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से सुबह पहुँचे हैं मोहम्मदपुर बकरा मंडी के अंदर। आज आपको मोहम्मदपुर बकरा मंडी की अपडेट देते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से रमज़ानुल मुबारक का 21वां रोज़ा है और आज हम फाइनली पहुँचे हैं मोहम्मदपुर बकरा मंडी के अंदर। ये भाई से रेट पूछते हैं ये जोड़ी का क्या मांग रहे हैं। दोनों आंडल बकरे खड़े हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास बकरे हैं। तो मेरे प्यारे भाई से रेट पूछते हैं और इनका आपको नंबर भी शेयर कर देंगे, आप इनके साथ ख़ुद रब्ता करें। अगर ये बकरे लेने इनका कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, आप इनके साथ रेट वगैरह खुद करें। बाकी मेरे प्यारे भाई एक अबलग प्रिंट के अंदर है, एक राजनपुरी है। सौदा हो भी रहा है, ये देख लें, कस्टमर लगे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें, बकरे देखें मेरे भाई माशाल्लाह। अच्छा दोस्तों, ये मैं आपको बकरे दिखा दूं माशाल्लाह से। ये सौदा बड़ी ज़बरदस्ती के साथ कर रहे हैं, लेकिन ये देखें सौदा नहीं हो रहा अभी तक। ये दोस्तों माशाल्लाह से ये एक बकरा सेल किया है भाई ने। ये पूछेंगे कितने का सेल किया है। जो अबलग बकरा है ना, वो खड़ा हुआ है माशाल्लाह से। ये भी आंडल है। या आप लोग चीज़ की क्वालिटी और ख़ूबसूरती चेक कर लो। ये हाजी साहब देते ही अभी नहीं हुआ सौदा। अच्छा दोस्तों, इस बकरे का रेट पूछते हैं भाई से। ये भाई क्या मांगता है और कितने में देगा, ये आप लोग बकरा देख लें। बड़े खूबसूरत रोड क्लास बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह से माशाल्लाह। लाजमी पड़ेगा नहीं यार, ये लें, बकरा भी वापस आ गया, दूसरा बकरा भी वापस आ गया। दोनों का रेट अभी पूछेंगे एक साथ भाई से ये क्या मांगते हैं और इसका नंबर भी देंगे, आप इसके साथ रब्ता। अच्छा साबिर, कितना रेट मांग रहे हो जोड़ी का? साबिर भाई, ओ चाचा साबिर, कितना रेट मांग रहे हो? हाँ, देने वाली बात, रमज़ान का पैकेज 3 लाख। ये वाला कुर्बानी वाला जरा नो ना करन, कुर्बानी के हाल है। कितने दे बर्तन फाइनल चाचे भतीजे ना पूरे 3 के। नंबर बता अपना, आराम से इधर देख। 0332 इधर देख, 714 19 19 0332 714 19 19 वाला इसका नंबर है। इसके साथ कांटेक्ट करें मेरे प्यारे भाई। दोनों बकरे मैं आपको दोबारा भी सही माने में दिखाता हूँ, ये आप लोग देख सकते हैं। अच्छा, दांतों में कितने हैं प्यारे भाई? दंद कितने ने? ये वाला ये चौका है, वो 2 दांत। उसको भी ज़रा पकड़ के सही दिखाओ। ये देखें मेरे भाई, दोनों ज़बरदस्त बकरे हैं, पानी पिला रहे हैं बकरों को माशाल्लाह से, ताकतवर बकरे। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं। प्योर 2 दांत का बकरा है माशाल्लाह। ये दोनों आप बकरे देख लो मेरे भाई, बड़े ज़बरदस्त बकरे हैं। 3 लाख रुपए की जोड़ी भाई ने फाइनल बता दी है। नंबर इसके शेयर कर दिया, आप इसके साथ रब्ता करें, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और ये हमारे पास दोस्त आए हुए थे आज लाहौर से, इनसे मुलाकात कराते हैं। ये कहाँ से आए थे और इनको यहाँ पे आके कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं साहब? ठीक है, तबीयत से ठीक है? भाई साहब कहाँ से आए थे? लाहौर कौन सी जगह से? रंग महल से। किसके पास आता है आप? आपके पास। अच्छा, आप ये बताएं, आप लाहौर से आए थे माशाल्लाह से, ये 2 बकरे लिए, तो रमज़ान में कितना फ़ायदा हुआ है आपको बकरों के अंदर? माशाल्लाह बहुत फ़ायदा आपने दिया, अल्लाह आपको खुश रखे। हाँ जी। ये भाई आपने हमारे को समझ लो वक्त लेके दी। कितने के लिए बताना चाहते हैं? 1,65,000 के लिए। 1,65,000 रुपये की जोड़ी ली है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से आप खुश हैं सर इस चीज़ से? बिल्कुल मुतमईन है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो दोस्तों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? मोहम्मदपुर मंडी आना, इसके पास के पास मिले आपके, इनके पास भाई। ये दोस्तों इनका आपको अल्हम्दुलिल्लाह से एड्रेस बता दिए, इनके साथ जाके रब्ता करें। कार को ये मैंने करवाने अल्हम्दुलिल्लाह से लाहौर के लिए भी जा रहे हैं। तो बकरे आप दोस्तों के सामने बड़े ज़बरदस्त बकरे। आगे चलते हैं मंडी में, आपको और जानवर। ठीक हो गया साहब, अल्लाह आपको खुश रखे। और माशाल्लाह से दोस्तों एक ब्रीडर बकरा, ये भी आपको दिखा रहा हूँ। आज ना आपको ज़रा बड़े बकरे दिखाते हैं आज, क्योंकि दोस्त कमेंट कर रहे थे कि शायद भाई कोई बड़े बकरे भी दिखाएं यार, कुर्बानी करीब है। तो मैंने कहा आज कुर्बानी के लिए आपको बड़े बकरे दिखाते हैं। तो मेरे प्यारे भाई, हम अल्हम्दुलिल्लाह से रोज़े में आके आपके लिए मेहनत करते हैं, तो आप हमारे लिए लाजमी सपोर्ट किया करें हमें, हमारे चैनल को आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें। ये भाई से रेट पूछते हैं। भाई धुंधा है, खीरा है, 4 दांत है, कितना रेट मांग रहे हो? 2 लाख। फाइनल कितना में दो? इससे कम नहीं होगा? अच्छा दोस्तों, 2 लाख रुपए का ये बकरा कह रहा है। आप लोग बकरे देखें ना, ये जो उसने 1.5 लाख रुपए के बताएं, ये उसमें माशाल्लाह से वज़न में ये बकरा कम है, लेकिन इसकी लेंथ थोड़ी ज़्यादा है, वज़न कम है। आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है। खस्सी बड़े बकरे भी दिखाऊंगा, छोटे बड़े हर साइज़ के जानवर दिखाने। ये बकरे माशाल्लाह से आप लोग देख सकते हैं,
ज़बरदस्त रोड क्लास बकरे हैं, VIP बकरे हैं सारे के सारे। इनका रेट वगैरह पूछते हैं भाई से, ये भाई क्या मांगते हैं और कितने में देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से खूबसूरत बकरे हैं। ये चाचा आज़म के बकरे खड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। चाचा आज़म से ये बकरों का रेट पूछते हैं और इनका आपको नंबर भी शेयर कर देंगे। अगर आप इनके साथ रब्ता करना चाहें आप इनके साथ रब्ता कर लीजिएगा, ये बकरे आपको मिल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम चाचू, क्या हाल है? ठीक है, तो वैसे ठीक। कितने बकरे हैं आपके पास आज? कितना रेट मांग रहे हैं चाचू? चाचा जी वो बात करो यार जो लोग ना रखें भी और उनको फ़ायदा भी हो, देने वाली बात करें। नहीं ये ज़्यादा बता रहे हो आप। मैंने देखे हैं बकरे, जितना जो रमज़ान की डिस्काउंट ऑफ़र आपकी वीडियो भी नहीं लगे, डिस्काउंट ऑफ़र लगाएं, बिल्कुल ही फाइनल बात करें। वो तो खड़े हैं माशाल्लाह से, अच्छी बात है, लेकिन ये तो हम तो लाट का रेट ले रहे हैं आपसे। आप लाट में रेट फाइनल कितने में छोड़ोगे? अच्छा नंबर बताएं अपना। 0336 750 6147। जो बंदा रब्ता करे आपने उनके साथ अच्छा ताउन करके उनको मुनासिब रेट पे बकरे देने हैं। ठीक है मेरे प्यारे भाई, इन्होंने रेट मांगा है अभी देख लें 1,80,000 रुपये ये कह रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से आपने अपनी समझ से लेना है। आपको जितने में समझ आए, 1 लाख में, 1,20,000 में, 1,10,000 में, वो आपका एक अपना यानी कि एक पॉइंट है। ठीक है मेरे प्यारे भाई, हम आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। नंबर मैंने आपको इसका शेयर कर दिया है, आप इनके साथ रब्ता कर लीजिएगा। आपको जितने में भी समझ आए, ये आपके अपने एक दिल की राय है। ठीक है मेरे प्यारे भाई। और दोस्तों ये ना 25 के बकरे आपको दिखा रहा हूँ, ये भी आप लोग चेक कर लें। ये भी काफ़ी अच्छे बकरे बिक रहे हैं, क्योंकि जो लोग बड़े ले रहे हैं जिनका माल बिक रहा है तो ज़ाहिर बात, और उन्होंने तो अभी से छोटा बकरा लेना शुरू कर देना है ना। तो ये कितने बकरे हैं, ये भाई क्या मांगते हैं, इनके साथ कस्टमर के साथ डील भी हो रही है। लेकिन ये आप लोग बकरे देख लें मेरे भाई, सारे ज़बरदस्त बकरे हैं। इनका पहले मैं रेट पूछता हूँ, फिर आगे चल के आपको माल दिखाते हैं। बच्चों वाली बकरियाँ भी आपको दिखानी है, अल्हम्दुलिल्लाह से पूरी मंडी की आपको अपडेट देनी है। तो वीडियो हमारी कंप्लीट देखनी है, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। जो भी जानवर आपको अगर कोई पसंद आते हैं आप उसकी शॉर्ट स्क्रीन दें व्हाट्सएप पे, तो इंशाल्लाह से हम बता देंगे कि ये बकरे अवेलेबल हैं इस वीडियो के वाले या नहीं है। यार ये कितना मांग रहे हो भाई? बजाज भाई कितना रेट मांग रहे हैं इनका? ये 42 फाइनल कितने में दोगे? ये फाइनल 36 देने वाली बात, चलो 32 कर रहे हैं मेरे प्यारे भाई। ये फाइनल आपको रेट बता दिया, ये आप लोग देख सकते हैं 32,000 के हिसाब से फाइनल मिलेंगे। जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। आगे चलते हैं, आपको कुर्बानी के मजीद भी बकरे दिखाते जाएंगे, जो जो साथ वीडियो आती जाएगी इंशाल्लाह दिखाते जाएंगे। ये माशाल्लाह से देखें, एक फ़ीमेल ये खड़ी और एक ये अब्लक वाली फ़ीमेल है। दोनों का रेट पूछते हैं भाई से, क्या मांगते हैं हाजी साहब से, कितने में देंगे। चीज़ की क्वालिटी देखें सर अल्हम्दुलिल्लाह से, दोनों VIP और नायाब चीज़ है। बाबा जी कितना मांग रहे हैं रेट? जोड़ी का बता दो। हाँ जी 50 अच्छा, फाइनल कितने में दोगे? नहीं बता दो आप, बताओ आप जी। 36,000 बाबा जी बताओ फाइनल कितने में दोगे? 36 में? 36 में ये कह रहे हो, उसका फाइनल कितना हो जाएगा? नहीं बनेगी। चलो दोस्तों, शौकिया पीस ना आपको आज आपका भाई दिखाता जाएगा। ये देख लें माशाल्लाह से, ये पहले नंबर पे मेल खड़ा हुआ है और ये इस साइड पे तीनों फीमेल खड़ी हैं। ये भाई से रेट पूछते हैं 4 जानवरों का, ये क्या मांगता है और कितने में देगा। ये आप लोग जानवर देख लो, 3 फीमेल है मेरे भाई और अल्हम्दुलिल्लाह से एक इसके साथ मेल है। मेरे प्यारे भाई ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ें सारी की सारी ज़बरदस्त हैं। जो बकरा है ना वो भी आपको दिखाता है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देख लें मेरे भाई, ठीक हो गया दोस्तों। कितना मांग रहे हो 4 जानवरों का भाई? 42 फाइनल कितने में दोगे? 35,000 रुपये में बता रहे हैं मेरे प्यारे भाई। अगर अकेला बकरा होना तो नहीं देंगे इस रेट पे। इधर होना ज़रा भाई, ये देख लो खूबसूरत रोड क्लास चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह। बकरा भी नाल है ना? बकरा भी नाल है कहना है, चलो ठीक है, अच्छी बात है। बकरा तो साथ ही होगा क्योंकि बकरियों का रेट तो कम होता है ना, इस तरह की पट मिल जाती है 25 की, 28 की, 27 की। लेकिन ये मेरे प्यारे भाई 35 भी थोड़ा सा ज़्यादा कर रहा है। अगर ये 32 में बन जाए ना तो माशाल्लाह से ठीक है। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और दोस्तों माशाल्लाह से ये खस्सी बकरे खड़े हुए हैं, 2, 4, 6, 7 बकरे खड़े हैं। तो इनका भी रेट वगैरह पूछते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, भाई क्या मांगते हैं। ये देख लें मेरे भाई, ज़बरदस्त बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से। इसका रेट फैसल धोंदे हैं सारे, खीरे भी हैं, यानी कि हैं कुर्बानी वाले ना। कितना रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने में दोगे? 45,000 रुपये में खस्सी हैं, सारे के सारे खस्सी हैं। 45,000 रुपये में ये भाई ने बताया। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर दिखाते हैं। माल काफ़ी ज़्यादा है वो अल्हम्दुलिल्लाह से। इधर होना ज़रा भाई, ये देख लें भाई माशाल्लाह से खूबसूरत रोड क्लास चीज़ें। आगे चलते हैं, आपको और भी मंडी का विज़िट करवाते हैं। और ये माशाल्लाह से 25 की कुर्बानी के दिखा रहा हूँ, 2, 4, 6 बकरे। आगे इनके चेहरे वगैरह भी दिखाता हूँ और इनकी क्वालिटी देख लो मेरे भाई, माशाल्लाह लाजमी पड़ेगा।
और कमेंट में राय लाजमी दीजिएगा कि आपको शादेब गोट फार्म की वीडियो कैसी लगती है और आप लोग मुझे कहाँ कहाँ से सपोर्ट करते हैं। बाप भाई कितना मांग रहे हो? 36 में 32 तक नहीं बनेंगे? अच्छा दोस्तों ये 32 लाख दिया नहीं है। अच्छा 34 रेट लग चुका है, लेकिन ये कह रहे हैं दिया नहीं। ये ब्लैक प्रिंट का बकरा भी साथ है मेरे भाई। ये आप लोगों को दिखा दूँ, इसका प्रिंट और क्वालिटी देख लो। पीछे होना राशिद भाई ज़रा, ये देख लो मेरे भाई। 34 हज़ार रुपये रेट लग चुका है, लेकिन नहीं दिया। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे भाई। ये माशाल्लाह से 3 बकरे खड़े हुए हैं, बड़े साइज़ वाले हैं, कुर्बानी के लिए। इनका रेट भाई से पूछते, इधर होना ज़रा भाई, इनका रेट पूछते हैं भाई से, ये भाई क्या मांगते हैं और कितने में देंगे। बकरे आप लोग देख लें, डबल हड्डी के मोटे ताज़े बकरे माशाल्लाह से। इन बकरों के ऊपर मज़ीद 3 महीने खिदमत करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। 3 तो नहीं है, यानी कि 2.5 माह और 10 तकरीबन, हाँ 3 महीने हो जाएंगे मेरे प्यारे भाई। तो इनका रेट पूछते हैं भाई से, क्या मांगते हैं। रेट दे रहे हैं, व्यापारी को रेट लगा रहा है बंदा, देखते हैं कितना रेट लगाया है। वो कह रहे हैं आप बताओ फाइनल कितने में होगा। 1,10,000 रुपये की जोड़ी का रेट लगाया है, लेकिन ये इन्होंने नहीं दी है। तो मेरे भाई आप लोग बकरे देख सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से खूबसूरत बकरे हैं। तीनों अगर बन जाए ना, तो तीनों बकरे अगर माशाल्लाह से बकरे बन जाए 47 में, वो वाला थोड़ा नॉर्मल है, 2 बकरे थोड़े अच्छे वाले हैं। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। देखिए 25 के बकरे बहुत बिक रहे हैं मंडी के अंदर दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा माल बिक रहा है 25 वाला। और एक ये लॉट खड़ी है माशाल्लाह से, ये भी भाई से पूछते हैं ये भाई क्या मांगता है और कितने में देगा। बकरे आपके सामने खड़े मेरे प्यारे भाई, माल काफ़ी है, जमो गफ़ीर आया हुआ है माल माशाल्लाह से बहुत है। दिन ब दिन जितना ईद करीब आती जाएगी ना, माल उतना ही ज़्यादा आता जाएगा। खस्सी बकरे, कुर्बानी के बकरे, यानी कि आंडल, छोटे बड़े हर साइज़ का माल, क्योंकि मौसम ठीक हो गया ना, सर्दियां ख़त्म हो गई हैं, लोग मंडियों में माल आना बहुत ले आ रहे हैं मंडियों के अंदर। ये आप लोग बकरे देख सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से ज़बरदस्त है। अयूब भाई दोंदे खीरे हैं? अच्छा कितना रेट मांग रहे हैं सर? फाइनल कहाँ तक छोड़ोगे? ये 2,50,000 2,50,000 रुपये में मेरे प्यारे भाई ये लॉट बनेगी। ये आप लोग जानवर देख लो अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आज की मोहम्मदपुर मंडी की आपको सिचुएशन बता रहे हैं मेरे प्यारे भाई, आज की मंडी की अपडेट दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। माशाल्लाह सारे दोंदे हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह से। दिखाएं ज़रा सर, ये भी बाकी 2 दांत का बकरा अल्हम्दुलिल्लाह से हैं। तो आंडल ना, ये पक्का खीरा है ना, आंडल है ना सारे हैं ये मेरे प्यारे भाई आंडल। 3 इसके अंदर खस्सियाँ, बाकी इसके अंदर आंडल है मेरे प्यारे भाई। यूँ समझ लें 48 बोले 47 46 तक बन जाए। और ये लाट खड़ी हुई, इसका सौदा हो रहा है सामने, आप लोग देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। इनका मैं आपको एक आइडिया दूँ ना, ये तकरीबन 60, 62, 62 यानी कि 60, 62 में अगर ये लाट बन जाए ना, तो आप दोस्तों के लिए सही है माशाल्लाह से। आप लोग बकरे देख लें पहले, अल्हम्दुलिल्लाह से ज़बरदस्त बकरे हैं, सारे के सारे VIP बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं और मंडी की अपडेट देते हैं। खस्सी बकरे मज़ीद दिखाने हैं और भी पूरी मंडी की आपको अपडेट देनी है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये भी चारा खिला रहे हैं, ये आप लोग बकरे देख लें मेरे भाई, सारे ज़बरदस्त बकरे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। मंडी भरी हुई है, मैंने आपको पहले बताया कि मोहम्मदपुर की मंडी में माल माशाल्लाह से बहुत अच्छा आया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और ये मेरे प्यारे भाई आपको बकरे दिखा रहा हूँ, खस्सी बकरे खड़े हुए हैं, तो इनका रेट जो है ना सही जा रहा है, कस्टमर थोड़ा नॉर्मल आ रहा है। 2, 4, 6, 8 बकरे खड़े माशाल्लाह से। महबूब कितना मांग रहे हो रेट? फाइनल कितने में दोगे? 2,60 के। अगर ये 50 में लगा लो तो ठीक नहीं है? नहीं, बहुत घाटा है। नफ़ा करते हो तो घाटा भी कर लिया करो कभी कभी। तो दोस्तों मैंने कहा कि ये 50 के लगा लो, कहते हैं बहुत घाटा है, सराय की ज़ुबान है कि नुकसान ज़्यादा आ रहा है। तो ये मेरे प्यारे भाई आप लोग बकरे देख लें। अच्छा ये दोंदे हैं सारे 2 दांत के बकरे हैं मेरे प्यारे भाई। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर। और ये दोस्तों माशाल्लाह से ब्लैक बकरा आपको दिखा रहा हूँ, बीतल के अंदर है। ये आंडल यूँ समझ लें खस्सी की तरह खड़ा हुआ, जैसे मस्ती बिल्कुल भी नहीं है इसके अंदर, ज़बरदस्त बकरा है, VIP है। चाचू जी दोंदा है खीरा है? 4 दांत है। कितना मांग रहे हैं? 1,30,000। फाइनल कहाँ तक छोड़ेंगे? तो देने वाली बात है, 1,20,000 रुपये में फ़ाइनल बता रहे हैं मेरे भाई। आप लोग बकरा देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह से खूबसूरत चीज़ है। ये देखिए मेला लगाया हुआ है इस बकरे ने भी। चाचा जी ज़रा साइड पे हो जाना, साइड, नाराज़ नहीं हो। ये देख लें मेरे प्यारे भाई। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई।
और ये भी बकरे खड़े हैं मेरे प्यारे भाई, खस्सी बकरे हैं, 2 4 6 8 बकरों की लाट है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक लें, देसी हैं, यूँ समझ लें, प्योर में नहीं खड़े। बाकी इस तरफ सफ़ेद बकरों की लाटें भी खड़ी हुई हैं। खस्सी बकरा बहुत आया हुआ है। रेट भाई से पूछते हैं कि क्या मांगता है और कितने में देगा। अल्हम्दुलिल्लाह कितने बकरे हैं टोटल, कितना मांग रहे भाई? 75। फाइनल कहाँ तक छोड़ोगे? देने वाली बात 60 हज़ार रुपये में फाइनल ये देखने आप बन जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। यार कमो पेश इनका वज़न 45 से तो ऊपर है ना मेरे प्यारे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह से। बाकी ये है कि साल भर जिसने पहले 30 से 35 हज़ार रुपये का 32 का लिया है तो ज़हरी बात है फिर उन्होंने 10-15 हज़ार रुपये कमाना भी है। तो आप जब भी इधर आए, मैंने आपको हमेशा बताया, अपने इलाके का विज़िट करने के लिए आए हमारे इलाके में, अपने इलाके की मंडियों को पहले रुख करके फिर ही हमारे इलाके के अंदर है। ये देखिए खस्सी बकरा बहुत ज़्यादा आया हुआ है दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। आपकी सोच से भी ज़्यादा माल आया हुआ है, रेट भी आपको सही मिल रहा है। बाकी ईद के बाद ज़ाहिर बात है थोड़ा सा कस्टमर भी आ जाता है मंडी के अंदर, रेट भी बढ़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जितना गुड़ उतना मीठा, जितनी अच्छी चीज़ होती है मेरे प्यारे भाई उतना ज़्यादा फ़ायदा होता है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें गोल बकरे हैं, सारे एक ही साइज़ के बकरे हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और प्यारे बकरे। ये भी तकरीबन माशाल्लाह से इसी रेंज के अंदर है, तकरीबन 55-60। कितना मांग रहे छोटू? फाइनल कितना में दोगे? 75 हज़ार रुपये में फ़ाइनल ये बता रहा। अब देखें ना, क्योंकि खस्सी बकरा हो तो मेरे प्यारे भाई एक जगह पे ना सुनसान की तरह ठहर जाता है, क्योंकि जब इसको जगह पे आप देखोगे ना, जहाँ किसी गांव में या किसी इलाके में जाओगे, तब ये माशाल्लाह से अपना एक अंदाज़ में बकरा ठहरता है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो ये देख रहे हैं। बाकी ये बच्चे खड़े हैं कुर्बानी 2025 के लिए, तो इनका भी रेट अभी से तकरीबन 28 हज़ार से लेके 30, 32, 35, मैक्सिमम 35 से भी ऊपर भी जा रहा है, 40 वाला बकरा भी जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। बाकी मेरे प्यारे भाई मैं उम्मीद करूँगा अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आई हो, आपने हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और लाइक करना। ये देखिए टैडी बकरियाँ होती हैं, मंडी में माल बहुत ज़्यादा आता है, लेकिन यह है कि हर चीज़ का एक अपना एक रेट होता है और उस हिसाब से हम आपको रेट लेके देते हैं। आगे चलते हैं और भी जानवर दिखाते हैं। दोस्तों ये जो बकरे हैं ये आपको चला फिरा के दिखाते हैं, और वो भाई सामने बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह से, इनसे मुलाकात भी कराते हैं और ये यहाँ पे आके इनको कैसा लगा सारी मालूमात देते हैं। बकरे मेरे भाई सारे के सारे ज़बरदस्त और एक्टिव बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से, जैसा आप लोग देख लें, कल ही वीडियो लगाई और ये आज सेल भी हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। पहले आपको बकरों को दोबारा चला फिरा दिखाता हूँ और इनका आप लोग शौक़ करें मेरे भाई, खुद भी आएँ और हमारे इलाके में अपने दोस्तों को भी विज़िट करवाएं। अल्हम्दुलिल्लाह से सस्ती और अच्छी मंडी से आपको ख़रीदारी कर आके दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। फार्म पे आप लोग सस्ते जानवर लेके जाएं अल्हम्दुलिल्लाह से। आपको हर तरह का जानवर मेरे प्यारे भाई यहाँ पे मुयस्सर मिलेगा, और जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको मिल भी जाएंगे। ठीक हो गया मेरे प्यारे भाई। अभी आए भाई से मुलाकात कराते हैं और ये कहाँ से आए थे और इनको यहाँ पर आके कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं भाई? ठीक हैं, तबीयत से ठीक है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का करम है सर, आपके दुआ। अच्छा सर, सबसे पहले अपना नाम बताएं। मोहम्मद अब्दुर्रहमान आसिफ मेरा नाम है, मैं इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाया हूँ। अच्छा, और मैंने ये 10 बकरे ख़रीदे हैं आज। अच्छा, 36 हज़ार के हिसाब से। ठीक है माशाल्लाह। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है। मैंने फर्दर इनको 3 महीने इनकी खिदमत करके फिर ईद के कुर्बान पे सेल करने के लिए ख़रीदे। ठीक है, अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि ये मेरा एक फर्स्ट जो बिज़नेस का एक्सपीरियंस है ये अच्छा हो। अच्छा आप ये बताएं, इस्लामाबाद से आप आए थे तो आपके घर वालों ने, रिश्तेदारों ने, या ऑफिस में आप जहाँ काम करते हैं तो लोगों ने तो बोला होगा कि यार वीडियो में लोग क्या कहते हैं, और डेरा गाजी खान में कच्चे का इलाका मशहूर है, तो ये क्या, इसमें क्या सदाकत है सर? अल्हम्दुलिल्लाह ये अच्छा इलाका है। इससे पहले एक दफ़ा डीजी खान मेरा आने का इत्तफाक हुआ है। ठीक है, तो ये शहर से बिल्कुल करीब एरिया है जहाँ पे शाहजेब भाई का फार्म हाउस है, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मोबिलिटी अल्लाह ताला का शुक्र है ठीक है, लोग बड़े अच्छे हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, और माशाल्लाह बहुत अच्छा इलाका है। अच्छा ये तो मुल्क पाकिस्तान का में है ये, और बहुत अच्छा इलाका है। तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने आप को लकी समझता हूँ कि मैंने यहाँ पे। अच्छा सर, आपने इधर हमारे फार्म के अलावा मैंने आपको कितना विज़िट करवाया अल्हम्दुलिल्लाह से? इसके अलावा भी यहाँ पे फार्म हाउसेस हैं, मज़ीद लोगों का यहाँ पे लाइफ स्टॉक से रिलेटेड कारोबार है, तो काफ़ी यहाँ पे वैरायटी अवेलेबल। आपको बाकी जो जानवर मैंने आपको दिखाए हैं, लोगों का जो रेट था उनसे कितना मैंने आपको मुनासिब रेट दिया? माशाल्लाह बहुत बहुत। आपको पहले मैंने कहा आप हमारे फार्म पे आए हैं तो पहले आप दूसरे फार्म पर चलें, मैं आपको विज़िट कराता हूँ, लोगों का जो माल है उनके यहाँ पहले माल देखें, फिर ही हमारे पास आप विज़िट करें। और हमारे बहुत अच्छा, यानी
शाहजेब भाई ने अपने साथ जितने भी लाइफ स्टॉक और फार्मर गोट फार्म्स हैं उनको विज़िट करवाया और मैंने देखा वहाँ पे डिफरेंट सब साइजेस के, डिफरेंट बड़े साइजेस, छोटे साइजेस के बकरे। आप सर मुतमईन होके जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छा ये बताएं, ये जो मैंने किराया आपको करा के दिया, ये कितने में आप जा रहे हैं? पिंडी पहुँच आपको कितने में हुई है? 700 रुपीज़ पर गोट जो है कार्गो। 700 रुपया एक जानवर का हुआ है। और आपका कितना ले रहे हैं सर? 7000 10 बकरे। यानी कि 10 बकरों का 7000 ले रहे हैं ना, 2000 आपका, 9000 रुपये में। तो पहले आपका क्या इरादा था? स्पेशल गाड़ी कराने का इरादा था। वो कितना मांग रहे थे? वो तो एक्सपेंसिव है, वो 45,000 रुपये मांग रहे थे। तो सर अल्हम्दुलिल्लाह से आप 9000 रुपये में पिंडी पहुंच जा रही है 10 बकरों की, और आप भी साथ जा रहे हैं, 1000 आपका खर्चा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से आप काफ़ी लकी साबित हुए हैं ना, हमारे लिए भी और ख़ुद के लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह से। अल्लाह ताला का ठीक बहुत हो। दोस्तों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? इधर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? हमारे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, और कोई इंसान जो अपना बिजनेस जिसके हलाल कमाने की नीयत से शुरू करना चाहे वो ज़रूर आए। ठीक हो गया, थैंक यू सर जी। चलें दोस्तों, अभी भाई के जानवर दोबारा दिखाते हैं। अरे भाई ने माशाल्लाह से 36,000 के हिसाब से ये बकरे लिए हैं। मैंने आपको पहले बताइए, देख लें ज़बरदस्त और ऊँट क्लास बकरे हैं। तो उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। आपने हमारे यूट्यूब चैनल शाहजेब गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब लाइक करना है, और भाई के लिए दुआ करनी है। भाई जिस नीयत से लेके जा रहे हैं, अल्लाह ताला इनको कामयाबी दे मेरे प्यारे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह से। ओके हो गया दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।